तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि नशिस्तों से खड़े होकर फैसला करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। सबसे पहले स्पार्सूनियन पाकपतन सेक्शन को आज की ये बेहतरीन महफिल सजाने पर मैं मुबारकबाद देता हूँ और डिवीज़न की तरफ से और मरकज़ की तरफ से उनका इंतहाई मशकूर हूँ। लाख हम्द है उस ज़ात बाबरकत के जो मोहम्मद व आले मोहम्मद का रब है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको अपग्रेडेशन के मुतालिक को किसी पर तनकीद नहीं, सिर्फ एक तारीख को दुरुस्त रखने के लिए एक दो बातें आपको एक गुज़ार करूँगा और फिर बाकी बातें। ये अपग्रेडेशन का सफ़र 2013 से चल रहा है और 2023 में जाके ये अपनी मंजिल को पहुंचा। तकरीबन 10 साल लगे। इसकी जिन लोगों ने बुनियाद रखी उन लोगों ने ही बाद में इसके साथ वफा न की। इसकी सबसे बड़ी और जो तारीखी हकीकत है ये आप अपने ज़हनों में इसको जगह देंगे और यकीनन कोई शख्स इसे डिनाई भी नहीं कर सकता, क्योंकि इस तरह के हिस्टोरिक वाक़यात कभी कभी आते हैं और इनको याद रखना हमेशा इंसान के लिए खुशी और फख्र का बायस रहता है। ये जो इस रेट पिटीशन में हमारे ये अपग्रेडेशन हुई 9501, जिस नाम से ये टाइटल है वो साहिब कभी भी एक सिंगल दिन भी कोर्ट में नहीं आए। ये एक तारीखी हकीकत है, ये मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि उन्होंने इस चीज़ को 2018 के बाद कभी आगे नोटिस ही नहीं किया कि ये जो हमने इशू रेज किया हुआ है ये कहीं पड़ा हुआ है या नहीं पड़ा हुआ है। हाँ, एक शख्सियत जिनका नाम लेना मैं इंतहाई फ़ख्र महसूस करता हूँ, जैसे भी रहे चौधरी मोहम्मद सईद गुजर साहब जो कि स्टेशन मास्टर रिटायर्ड हुए नारोवाल से, उन्होंने इस इशू को ज़िंदा रखा और हमारे तक भी लेके आए। और ये जो रिट पिटीशन थी 9501, इसका नंबर था, 2020 में इसको दायर किया गया। ये भी चौधरी सईद साहब ने ही किया था और जिनके नाम का टाइटल है, मैं नाम लेना मुनासिब नहीं समझता, वो कभी भी इस रिट पिटीशन में और 2018 के बाद कभी भी किसी भी ऐसी एक्टिविटी में और कोर्ट में नहीं है। हालांकि उनको 2 अगस्त 2021 को लाहौर में बड़ा मौका फराहम किया गया, एक बड़ा अच्छा पंडाल सजा के दिया गया, लेकिन उन्होंने उसे भी अपनी ज़िद अना और अपनी नेगेटिविटी की नज़र कर दिया। तो ये एक तारीखी हकीकत थी। और दोस्तों, इससे आगे सब ऑर्डिनेट्स के स्केल ख़त्म हो जाते हैं जहाँ तक आप पहुँच गए, यानी इनके 17 स्केल से आगे ऑफिसर्स शुरू हो जाते हैं, बल्कि 17 ही ऑफिसर्स की है, लेकिन 18 और उस पर जब चले जाते हैं तो सब ऑफिसर भी होते हैं। तो ये बड़ी खुशबख्ती और खुशकिस्मती की बात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इस अपग्रेडेशन से नवाजा है और आज हर आने वाला असिस्टेंट स्टेशन मास्टर
14 स्केल में आया करेगा, और ये बड़ी खुशकिस्मती और फख्र की बात है। अब आ जाएं यूनियन पर, तो यूनियन तो नाम ही यूनिटी का होता है, और जैसे कि हमारी यूनियन जिसको लीड करते हैं स्टेशन मास्टर्स, ये उस वक्त तक मुकम्मल नहीं है जब तक गैंगमैन, पॉइंट्समैन और रेलवे का कोई भी मजदूर, खा क्रू है, गेटमैन, ये शामिल नहीं होते, उस वक्त तक हमारी यूनियन नामुकम्मल रहती है। तो ये हमारे भाई, हमारे दोस्त इस यूनियन का असासा है, जो गेटमैन है, गैंगमैन है, और जितने भी पीवे स्टाफ, IUW के लोग, ये इस यूनियन के मेंबर्स भी हैं और इस यूनियन का असासा भी है। और ये यूनियन, संपास यूनियन, हमेशा जहाँ स्टेशन मास्टर्स के हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती है, वहाँ रेलवे के दीगर मुलाजमीन के लिए भी हकूक़ को मद्देनज़र रख के उनके लिए भी आवाज़ बुलंद करती है। तो क्योंकि आप संपास के नाम, क्योंकि संपास एक एब्रीविएशन है, और ये ऑल स्टाफ रेलवे जब स्टेशन मास्टर के साथ मिलते हैं तो संपास बनती है। इसलिए कोई भी गैंगमैन, पॉइंट्समैन, कैबिन मैन, शंटिंग पोर्टर, जितने भी लोग हैं, कमर्शियल स्टाफ है, TCRs हैं, ये स्टेशन मास्टर्स के साथ मिलकर इस यूनियन को आगे लेके चल रहे हैं, और कई ओहदे दौरान जो हैं वो दीगर कैटेगरी से इस यूनियन में हैं। तो एक तो ये तासर इसका कि इसमें सिर्फ स्टेशन मास्टर सिर्फ लीडिंग रोल दिया गया उसको, क्योंकि अब तो माशाल्लाह सभी इंतहाई पढ़े लिखे लोग आते हैं, लेकिन पहले यही था कि स्टेशन मास्टर ही ज़्यादा पढ़ के आते थे और उनको ही इसमें आगे जाने का मौका मिलता। तो दोस्तों ने ये पाकपत्तन सेक्शन की एक बॉडी बनाई है, तो इसको यकीनन हमारे मर्कज़ी जनरल सेक्रेटरी साहब यहाँ तशरीफ़ फरमाया, वो भी अप्रूव कर देंगे। जनाब मोहम्मद असलम चिश्ती साहब जो हैं ये पाकपत्तन सेक्शन की सदारत करेंगे, और आइंदा भी जितने भी मसाइल होंगे, जो भी किसी का कोई मसला हो, खा कोई पॉइंट्समैन है, गैंगमैन है, शंटिंग पोर्टर है, गेटमैन है, तो जो इनसे रब्ता करे, और इंशाल्लाह ये लोग इसे एक सवाब समझ के अपना आगे लेके चलेंगे। इस तरह दीगर हज़रात भी हैं, और जनरल सेक्रेटरी साहब का मैं नाम ले देता हूँ, उसमें हाफिज़ आस मोहम्मद साहब हैं, जैसे कि अभी वो तकरीर भी फरमा के गए, तो इंशाल्लाह इन्हीं बातों की वो पहरेदारी भी करेंगे और दोस्तों के काम भी आएंगे, और पहले भी यकीनन वो इसी तरह दोस्तों के काम आते रहते हैं। तो और लोग भी इसमें शामिल हैं, दीगर ओहदे दौरान भी हैं। अल्लाह पाक इन सब को ज़्यादा से ज़्यादा आपकी खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, मैं एक ऐसी इल्मी सी बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि साहिब इल्म लोग ये कहते हैं कि मुखालफ और दुश्मन में थोड़ा सा फ़र्क होता है। दुश्मनी जो होती है ये दो बराबर के लोगों में हो सकती है, अगर एक कम या एक ज़्यादा हो तो वो दुश्मन नहीं हो सकते, एक दूसरे के मुखालफ जरूर हो सकते। तो इस दुनिया में अल्लाह वादा शरीक के बाद जो सबसे बड़ी शख्सियत इस दुनिया में आई, वो मेरे नबी आखिर ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उन जैसा शख्सियत इस दुनिया में और कोई ना आई है ना आएगी, और लोगों ने उनकी भी मुखालफत की। आप तारीख को पढ़ते हैं, यकीनन आपने सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा कि लोग उनकी भी मुखालफत करते थे। इससे आप अंदाज़ा करें कि जो लोग इतनी बड़ी शख्सियत के लोग मुखालिफ थे, तो हम तो एक गुनाहगार लोग हैं, हमारे मुखालफिन भी सैकड़ों में हो सकते हैं। तो इसलिए कभी भी आपने मुखालफ से नहीं घबराना चाहिए। जब आप एक काम को लेके चलें, कोई भी आप अच्छा अमल करना चाहते हैं, जैसे कि कौले मासूम है कि अच्छाई नेकी की बुनियाद है, यानी कि आप अच्छाई करते हैं तो वो नेकी लिखी जाती है, और नेकी पर कायम रहना ये सादत मंदी है, यानी कि हमेशा नेकी ही सबसे आगे रहती है, और हमेशा जिंदा रहने वाली
چیز بھی نیکی ہے، اور حقوق العباد ایسی چیز ہے کہ جب بھی آپ کسی پر اللہ کے بندے پر کوئی ایسی اس کے ساتھ شفقت کرتے ہیں تو یقیناً وہ خدا آپ پر بہت مہربان ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اپنی زندگیوں کو اپنے معاشرے اپنے دوستوں کے لیے وقف رکھیں۔ جہاں جہاں بھی آپ رہتے ہیں اپنے محلے میں آپ کا ہونا ثابت ہونا چاہیے۔ یہاں جو لوگ بس رہے ہیں اپنی ذات کے لیے تو جانور بھی بہت کچھ کرتا ہے۔ آپ اگر سوشیالوجی کو پڑھیں تو جتنی صفت انسان میں ہے ایسی حیوان میں بھی پائی جاتی ہے کہ وہ بھی کھاتا پیتا ہے، وہ بھی باقی جس طرح انسان کے افعال ہیں وہ بھی اس میں اسی طرح ہے۔ انہوں نے اس کی ذمہ داری لینی چھوڑ دی ہے، اور یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ جو ادارہ ہر روز ہر گھنٹے ہر سیکنڈ کمانے والا ہو اس کا اپنے ملازموں کو تنخواہیں دینے کے لیے کوئی شیڈول اور معیار نہ ہو، تو میں ان ارباب اختیار جو ہیں ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ ساری چیزیں آپ کے ہاتھوں سے چھن جائیں۔ اس سے پہلے یہ جو ملازمین ہیں غیر یقینی صورتحال کا شکار ہے، یہ بھوک اور افلاس کا جو شکار ہے، ان سے نکالیے اور ان کی سیلریز کا ایک شیڈول بنائیں۔ یہ جو سیپ سسٹم دیا گیا، یہ جس اتھارٹی نے دیا، میں سمجھتا ہوں اس نے کوئی ہوم ورک نہیں کیا، اور اس سیپ کا سہارا لے کر ملازموں کی تنخواہیں جو ہے وہ یہ غیر یقینی صورتحال پر ڈال دی گئیں۔ میں بنے ہیں ان سے میں یہ درخواست کرتا ہوں، موجودہ CO ریلوے عامر بلوچ صاحب جو انتہائی ایک ایکٹیو شخصیت ہیں اور بڑا درد رکھتے ہیں، ان سے یہ دست بدستہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ باقی معاملات کو جیسے آپ بڑا سیریس لے رہے ہیں اسی طرح FACF کو ساتھ بٹھا کر اس سیپ کو ساتھ بٹھا کر ملازموں کی تنخواہوں کا شیڈول جو ہے وہ ایکوریٹ کر دیں۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر یقیناً جو پاکستان ریلوے میں ایک بہت بڑا احتجاج ہوگا وہ سمپارسیونین جب سٹارٹ کرے گی، اور پھر اس کا اینڈ جو ہے وہ یقیناً بہت مشکلات کا شکار کرے گا ان ارباب اختیار کو۔ عزیز دوستوں اور ساتھیوں، پاکستان ریلوے جو ہے یہ ایک جدوجہد کا نام ہے۔ اسی طرح سمپارسیونین جو ہے اس میں جیسے میاں زیگم عباس صاحب نے بتایا، یہ صرف مزدوروں کی ترجمانی کرتی ہے، اور آج تک جتنے معاملات جو ہیں وہ سمپارسیونین نے جن معاملات کو ٹیک اپ کیا، جن معاملات کی ذمہ داری لی، وہ یقیناً اپنی منزل کو پہنچے اور ان کا سارا جو حصول ہے وہ ملازمین جو ہے حاصل کر رہے ہیں۔ میں پاکستان ریلوے کے سارے ملازمان کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ کہیں بھی بیٹھے ہیں، آپ بھی کسی یونین کا حصہ نہیں بھی ہے تو آئیں سمپارسیونین کے قافلے میں شامل ہوں۔ میں میاں زیگم عباس صاحب اور نوید اشرف صاحب کو آج سے یہ ذمہ داری سونپتا ہوں کہ آج سے اس چیز کو جو ہے اپنی پرائورٹی نمبر 1 پر لائیں کہ ان تمام مزدوروں کو جن کی کوئی منصب نہیں ہے، جن کا کوئی ذمہ دار نہیں ہے، ان کو سمپارسیونین کے قافلے میں شامل کریں، اور اس کو ایک بہت بڑا جب ان مزدوروں کی ساری مشکلات دور ہوں گی، ان کو اچھے جو ہے وہ سکیل ملیں گے، اچھی سیلریز ملیں گی۔ میں ایک فائل پڑھ رہا تھا تو وہاں پر مجھے ایک لیٹر ملا، وہ یہ تھا کہ واپڈا جو ہے وہ اپنے ملازمین کو جو شفٹوں میں ڈیوٹیاں کرتے ہیں ان کو ایک 25% الاؤنس دیتا ہے کہ یہ ہارڈ شفٹ سخت حالات کا مقابلہ کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ سمپارسیونین چونکہ اپنے سارے رفقا پر، چاہے کانٹے والے ہوں، گینگ مین ہوں، گیٹ مین ہوں، یہ سارے لوگ جو ہیں وہ شفٹوں میں ڈیوٹیاں کرتے ہیں، حالات سے ہٹ کر ڈیوٹیاں کرتے ہیں۔ تو آج سے اس بات کے لیے اس جدوجہد کا آغاز کرتی ہے کہ ہم جو ہے ان اپنے ساتھیوں کو ان کا جو جائز حق ہے، جس مشکل حالات سے وہ گزرتے ہیں، ڈیوٹیاں کرتے ہیں، ان کو لینا اپنے خطاب کے درمیان اس چیز کو واضح کیا ہے کہ آج سے ہماری یہ پرائورٹی نمبر 1 پر آ گیا۔ ہم جلد ہی اسی مہینے میں ہفتے
15 दिन के अंदर कोशिश करेंगे कि सीईओ से मीटिंग करें और उसमें एक ही एजेंडा हो, वो आप लोगों की सैलरीज का एजेंडा हो और इसको हम टेकअप करेंगे और आखिरी मंजिल तक लेकर जाएंगे, चाहे जितने मर्जी हालात का, हमें सख्त हालात का सामना करना पड़े, लेकिन आप लोगों को जो तनख्वाहें हैं वो शेड्यूल के मुताबिक मिलेंगी, चाहे हमें इसके लिए सैप सिस्टम को ही क्यों ना अड़ाना पड़े। अगर वो इसमें कामयाबी महसूस नहीं कर रहा, अगर वो तकलीफ का शिकार है और मुलाजमीन परेशानी का शिकार है, तो ऐसे सिस्टम जो है हमें पाकिस्तान रेलवे में नहीं चाहिए जिससे मुलाजमीन परेशानी का शिकार है। हमेशा लीडर जो होता है वो कौम की अपने साथियों की तर्जुमानी कम करे, तो इसलिए लीडर जो भी दयानतदारी से इंसानों के मसाइल लेकर, मुलाजमीन के मसाइल लेकर चलता है, उसे कभी भी कोई नाकामी नहीं होती। अजीज़ दोस्तों, और ख़ासकर इस सेक्शन के कुसूर-पाकपत्तन सेक्शन के जितने स्टेशन मास्टर स्पार्सूनियन हैं, मैं उनको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ। मैं पहली दफ़ा जो है रोड से आया और जिस तरह इन दोस्तों ने हमें हमारा इस्तकबाल किया, मैं इनका शुक्रगुजार हूँ। मैं समझता हूँ कि अभी हम इस्तकबाल की इस मंजिल पर नहीं पहुँचे, ये आपने हमें एजाज़ दिया है, ये अपनी दिल की अथाह गहराइयों से हम उस मंजिल पर पहुँचेंगे जब यहाँ का गेटमैन और गैंगमैन जो है वो सुखी होगा। और गैंगमैन जो है हमारी प्रायोरिटी नंबर 1 पर है। गैंगमैन और गेटमैन जो है, स्टेशन मास्टर के मसाइल हल हो चुके हैं, लेकिन अपने मसाइल हल को कि क्या किसी चंदे की ज़रूरत नहीं है कि आप अगर चंदा दें तो फिर यूनियन संपार्स यूनियन को ज़रूरत है कि आपकी मुश्किलात और आपके मसाइल हल। लिहाजा आप सब रेलवे मुलाजमीन जो हैं सारी चीज़ों को छोड़कर आइए और इस संपार्स यूनियन के काफिले का हिस्सा बनिए और आगे जो ये काफिला इतनी मजबूती से चले कि आप लोगों के मसाइल हल होते हुए नजर आए, वगरना ज़िंदगी बहुत मुश्किल है और बहुत मुख्तसर है। तो मैं इन अल्फाज के साथ कि चंद लम्हों की रफ़ाकत को गनीमत समझो, चंद लम्हों की रफ़ाकत को गनीमत समझो, चंद लम्हों में शराजा बिखर जाएगा, जैसे इंसान आता और चला जाता है, और चंद लम्हों की रफ़ाकत को गनीमत समझो, चंद लम्हों में शराजा बिखर जाएगा, अपने ख्वाबों को समेटेंगे बिछड़ने वाले, किसे मालूम कि फिर कौन किधर जाएगा। वस्सलाम। के लिए दावत दूंगा जनाब सदर अंजुमन ताजरान जनाब अब्दुल साहब, वो मैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनी वज़्ज़ैतून व तूरि सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन। लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मैं इस प्रोग्राम में, जो कि रेलवे पाकिस्तान का प्रोग्राम है, तो आलन व सालन मरहबा कहता हूँ कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए। उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक बहुत बड़ी जदोजहद करते हुए रेलवे मुलाजमीन की हौसला अफजाई की है, वो चाहे छोटा मुलाजम हो या बड़ा मुलाजम हो। तो मैं चंद ही मिनट आपके सामने हायल होऊंगा कि इंसान अल्लाह तबारक व तआला ने 14,000 मखलूक़ात पैदा की, उनमें अगर किसी को फजीलत दी तो इंसान को दी। और कुरान में अल्लाह ने कसमें उठा के कहा कि लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम, कि इंसान मखलूक़ात बनाया है। आज इंसान है, वो जब बुलंदियों को छूता है वो फरिश्ता सिफ्त हो जाता है,
اور یہی انسان جب گرتا ہے تو وہ جانوروں سے زیادہ گر جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، انسان جب انسان بنتا ہے پھر دوسروں کا مداوا بن جاتا ہے۔ جس طرح سمپاس یونین کے ذمہ داران نے، میاں زیگم صاحب اور بھٹی صاحب نے ملازمین کی دلجوئی کرتے